हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक आवर यूट्यूब चैनल ओके लाइफ केयर बिहार। जैसे कि दोस्तों मैंने पिछले वीडियो में चाय के बारे में बताया था, आज मैं एक नए प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा क्या है और क्या खासियत है और कैसे काम करती है। तो दोस्तों जो प्रोडक्ट मैं आप लोग के बीच दिखाने जा रहा हूँ वो है कफ सिरप, जो कफ फाइटर के नाम से है। दोस्तों मार्केट में तो बहुत सारे ऐसे कफ सिरप है जो केमिकल युक्त है। ये जो है ये प्योर आयुर्वेदिक है। मार्केट में बहुत सारे ऐसे हैं जो काफ़ी महंगे कफ फाइटर है, कफ सिरप है, लेकिन ये 1 एंड ओनली 48 रुपये का है और काफ़ी कारगर है। किसी भी तरह की खांसी हो, सूखी खांसी, बर्गर खांसी, जो किसी भी प्रकार का खांसी हो, ये उस सब में काम करती है। आप भी लें और दूसरों को भी लेने के लिए सलाह दें। मिलेंगे फिर से नए वीडियो में नए प्रोडक्ट के साथ, तब तक के लिए।